तो अनलिमिटेड चिकन चावल का प्राइस क्या रहता है? 60 रुपया। लगा दीजिए एक प्लेट। एक आदमी का पेट भर जाएगा? नहीं भरेगा तो फिर दोबारा ले सकता है। ले सकता है। हाँ। ठीक है, अगला आइटम क्या है इसमें? दाल, और कौन सा बनाया? मसूर दाल। मसूर का, ठीक है। ये देखिए भाई साहब, और क्या आएगा सब्जी में? इसमें आलू है, लौकी है और सोयाबीन का बरी है। आलू, लौकी, सोयाबीन का बरी, ठीक है। तो अगला आइटम आएगा भाई इसके अंदर अपना चिकन। चिकन का कितना पीस आएगा? 4 पीस आएगा इसमें। 4 पीस। पीस कौन कौन सा दे रहे हैं? चिली पीस रहता है इसमें। ठीक है, ये हो गया अपना 4 पीस। खाली तैयार हो गया अपना? हाँ।